हेलो गाइस, क्लेरो ऑफ इट्स फैमिली में एक बार फिर खुश आमदीद। ये तीतर कल हम इसको लेके गए थे खेत में, बाहर फील्ड्स में। फिर वहाँ पे ये मेल जो है वहाँ से थोड़ा सा उड़ान भर के आगे दूर जाके बैठ गया। हम इसकी तलाश में रहे, इनको ढूंढते रहे, फिर कहीं से मिल गया, दोबारा पकड़ के ले आए। तब से ये वापस वो हैंड टैम्ड और उस तरह से नहीं रहा। अभी अगर कोई फंस जाए तो भागता रहता है। सो मे बी उसका इफ़ेक्ट है, उसकी इसके मेंटल इशू है कि उनको दोबारा से वही फीलिंग आ रही है जंगली वाली, दैट्स वाई। सो अभी इनको कर रहे हैं ट्राई, वापस टेम होने में लाएंगे इसको। काफ़ी हैंड टेम था, प्रॉपरली था, लेकिन अभी कल से ये थोड़ा सा भागता रहता है। सो जो एक्सपर्ट्स हैं तीतर के वो बता सकते हैं कि क्या इशू हो सकता है। मैं भी, मुझे तो समझ में यही आ रहा है कि उनका जो है वो माइंडसेट उसी तरह से बन गया था कल जो वाक़या हुआ है। सो गाइस, आप लाज़मी कमेंट करें अगर आप जानते हैं कि तीतर किस वजह से वापस उसी कंडीशन में जा रहा है कि हैंड टाइम था और एकदम से अभी भागना शुरू किया हुआ है। ओके गाइस, थैंक यू फॉर वाचिंग।